हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? गइस आशा करता हूँ आप लोग बढ़ गया होंगे। तो गइस यहाँ पर तो मैं देख के समझ पाऊँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गइस क्या आपके पास सैमसंग का गैलेक्सी M16 डिवाइस है? जी कैसे, अगर आपके पास भी सैमसंग का M16 5 लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या नहीं, कैसे ठीक करें। तो गइस यहाँ पर मैं इसको 100% फिक्स कराऊँ उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक की तरह से यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो के लेके आते रहते हैं। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गाइस इनको सवाल आपका रीजन कुछ भी हो सकता है, जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई अपने मोबाइल को जब से अपडेट किया है स्पीकर साउंड कम हो चुका है या आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल है स्पीकर की वॉल्यूम बहुत ज़्यादा कम हो चुका है या ऑटोमेटिक रुक गया है या हमने कोई छेड़खानी कर दी जिससे साउंड कम आ रहा है। या गाइस यहाँ पर किसी भाई का सवाल है हमारा मोबाइल पानी में चला गया, स्पीकर में पानी बच चुका है, कैसे निकालें, स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है। कोई भी सवाल हो स्पीकर के रिगार्डिंग जिससे आपको लगता है प्रॉब्लम आ रहा है कुछ भी, तो आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। मैं यहाँ पर आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर जो आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है। आपका स्पीकर प्रॉब्लम कोई भी हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो, साउंड है कम आ रहा है, आ नहीं रहा है या आवाज़ बैठ गई है, सारे प्रॉब्लम फिक्स हो जाएंगे। तो चलिए गए यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर। सबसे पहली बात तो आपको जाना है सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग में आओगे सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सॉफ्टवेयर अपडेट का। जैसे किसी वजह का सवाल था कि हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में आवाज़ कम हो गई है, आ नहीं रही है। तो गैस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, सैमसंग के डिवाइस में अपडेट के साथ में कभी कभी बग आ जाता है जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपके स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रीच करेंगे, उसमें आपके बग हैं प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। सॉफ्टवेयर अपडेट के ऊपर ही एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको एसबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। एसबिलिटी में आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा हियरिंग इनहेंसमेंट का, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सबसे नीचे फ़ोन स्पीकर का। आपको चेक करना कहीं आपका लेफ्ट या राइट तो नहीं है, कभी कभी धोखे से सेटिंग चढ़ जाती है। यहाँ से क्या कर सकते हो, आप एक स्पीकर को बंद कर सकते हो, ऊपर वाला या नीचे वाला, ठीक है, या लेफ्ट या राइट है तो आपको इसे बीचों बीच में कर देना है। प्रॉपर तरीके से दोनों स्पीकर में साउंड आने लगेगा। अब किसी भाई का सवाल था कि भाई हमारा तो ऑलरेडी बीच बीच में लगा डिफॉल्ट पर, हमारे में फिर भी स्पीकर में आवाज़ कम हो गई है, आ नहीं रही है, तो आप क्या कर सकते हो, इसे एक बार आपको लेफ्ट या राइट कर देना है, मतलब हिला देना, अपडेट कर देना, ठीक है, फिर से बीचों बीच में लगा देना। प्रॉपर तरीके से आपका साउंड अपडेट हो जाएगा और आने लगेगा। देन आपको आना बैक। जैसे बैक आओगे अब आपको करना है गूगल पे जाना है किसी भी एक ब्राउजर पे, और वहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर ही, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे किसी भाई का सवाल था, इसे आपको ऊपर करना है, ये आपको बॉक्स दिखाई दे रहा है पानी से निकलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। यहाँ पर ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं बट ऐड पर आपको ध्यान नहीं देना है। एंड किसी भाई का सवाल था हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई है, किसी भाई का सवाल था हमारे मोबाइल पानी में कुछ गया, स्पीकर में पानी चला गया है, तो उसके लिए इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। चलिए हम क्लिक करते हैं। तो आप ऐसे ही क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ निकल जाएगा, आपके स्पीकर में प्रॉपर तरीके से पहले की तरह ही साउंड आने लगेगा। तो आप इस सेटिंग को ट्राई कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच की वीडियो में बस इतना ही।